जी नमस्कार ममता जी। जी जैसे आपका जो हमने ट्रीटमेंट शुरू किया है 24 तारीख को किया, 24/9/2018 को, बराबर है, सोमवार से। जी आपका पूरा नाम? ममता ठाकुर। थोड़ा सा तेज बोलना होगा। ममता ठाकुर। जी, मूलतः आप सागर के निवासी हैं और अभी वर्तमान में यहाँ इंदौर में रह रहे हैं, सुदामा नगर में, 828 सुदामा नगर। कौन सा सेक्टर है ये सुदामा नगर का? ए सेक्टर ए, ठीक है। तो जो आपकी समस्या थी, है ना, वो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए। हमारी ये कान की समस्या थी जो अब थोड़ा 1-2 दिन में थोड़ा ठीक हुआ है, आराम। नहीं, समस्या क्या थी जैसे वो बताइए कान में पहले। हमारी जो साए साए जैसी आवाज़ आना और मतलब घंटी जैसी आवाज़ कभी, और फिर धीरे धीरे इस कान में भी बढ़ गई। अच्छा, तो सीधे कान में आपको कब से शुरू हुआ, कितना समय हो गया? सीधे कान में तो अभी शुरू हुआ है, उल्टे वाले कान में जी सीधे कान में कितना समय से शुरू हुआ था अंदाजन? 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, कितना? यहाँ अभी 2 महीना से। 2 महीने से सीधे कान में भी आपको शुरू हो गया था। अच्छा, और उल्टे कान में करीब आपको कितने साल पहले? 18 साल पहले आपने बताया था, 18 साल पहले से हुआ है? 17-18 जरा जरा सी ना के बराबर ऐसी आवाज़ आती थी। मतलब हल्की हल्की सी आवाज़ आना शुरू हो गई थी, और उसके बाद में आपने इंदौर में भी दिखाया और भी एक जगह जबलपुर भी दिखाया आपने। जी, तो आपको इसके लिए क्या बताया कि कान की, क्या आप बता रहे थे 3 हड्डियां हैं, क्या है? हड्डियाँ हैं कान के पीछे, तो वो उनमें से एक डॉक्टर ने बोला कि वो चिपक गई हैं आपस में, इसकी अच्छा। आवाज़ आ रही है, और एक ने बोला कि ये डैमेज हो गई है एक हड्डी। अच्छा, और किसी ने कुछ कहा आपको? हाँ, सबने मतलब हड्डियों से रिलेटेड बोला कि हड्डियों में प्रॉब्लम है, अंदर पर्दा तो ठीक है आपके। जी। हाँ। अच्छा, आपका एक नाक का ऑपरेशन भी हो चुका है ना? ऑपरेशन। जी जी, ठीक है। उसके बाद भी इस आवाज़ में तो आराम नहीं आया ना? सर्दी में आराम आ गया आपको? हाँ, सर्दी बिल्कुल। जी, ठीक है। अच्छा, अपन ने जैसे 24 तारीख को, 24/9/2018 सोमवार से अपन ने जो इलाज शुरू किया एक्यूप्रेशर और योगा से, तो उससे आपको अपने सीधे कान में लगभग कितना आराम महसूस हुआ अभी तक? सीधे कान में तो आधा आराम लग रहा है। मतलब आधा, मतलब 50%, है ना? रुपए में 8 आने आपको आराम आया है। अच्छा, ये आराम आपको दूसरे तीसरे दिन से लगने लगा था और आज 4 दिन हो गए, तो अभी तक आराम बना हुआ है। और आपके जो उल्टा कान है उसमें करीब लगभग कितना प्रतिशत आपको आराम लग रहा है? इसमें लग रहा है, इसमें अभी कम 10%। 10% के लगभग आपको इसमें आराम लग रहा है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। हमने आपके लिए यही शुभकामनाएं दी थी कि आप जल्दी ही जो है इसमें सुधार शुरू होगा और आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगी। तो हम आगे बढ़ गए हैं एक कदम, और ये अच्छी बात है। आपका विश्वास है हम पर, हमारी पद्धति पर, मतलब इससे आपको आराम आने लगा? हाँ, विश्वास है, तभी तो हमने। जी जी, बहुत बढ़िया। अच्छा, मैं एक बात और पूछना चाहूँगा कि मतलब जैसे हमने जब शुरू किया था तब आपने बताया था मुझे बहुत तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा आवाज़ें आती थी आपको साए साए की, और लगातार पूरे दिन आती थी और बंद नहीं होती थी। तो सुबह जब आप उठते थे तो आप बता रही थी कि बहुत तेज़ आवाज़ें आती हैं। तो अभी जैसे आप 2-3 दिन से जो आप महसूस कर रही हैं, उन आवाज़ों में कमी आई है? हाँ, जैसे कल से, मतलब अभी तक तो नहीं, मगर कल नहीं आई थी, जैसे सुबह उठते हैं ना। जी, तो कल नहीं आई थी, मतलब कल सुबह उठने पर नहीं आई, फिर आपको दिन में थोड़ी आई, हाँ, दिन है में ना? है, ऐसे ही हाँ, कुछ रहा, हाँ। और फिर अभी सुबह उठने पे भी आपको आराम रहा कल जैसा ही, हाँ, कल जैसा है ना? है। बस, तो सुबह सुबह में आपको जो बहुत तकलीफ रहती थी उसमें तो कुछ आराम आया है ना? ये अच्छी बात है। और अब धीरे धीरे हम तो उम्मीद करते हैं कि हो सकता है कि शायद 1 महीने में आपको ये 10 की जगह कम से कम 15-20% तक तो लाभ पहुंचना ही चाहिए। और साए साए की आवाज़ जो है, शायद है कि आपको दिन में और अधिक समय तक भी जो है आराम मिलेगा, इसे हम उम्मीद करते हैं। पर अभी तक के जो परिणाम हैं वो बड़े संतोषजनक हैं। आप संतुष्ट हैं? ठीक है। आज, हाँ, आज हमारा जो है आज तारीख कितनी हो गई है? 27 तारीख है ना? जी, 27/8/9 ना? जी, तो अब तक 4 दिन के इलाज से आप संतुष्ट हैं, है ना? जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने जो अपने विचार हमारे साथ शेयर किए। क्योंकि आज क्या है कि इतनी बड़ी समस्या में अगर इस तरह से लाभ प्राप्त हो रहा है और ये लोगों तक यदि पहुँचे, तो ऐसे और भी बेचारे प्रभावित लोगों तक ये खबर पहुँचना चाहिए। आपके सहयोग के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं। थैंक यू वेरी मच।